बात करूँ इस फुल सेट पीसी की प्राइसिंग की, तो ये कंप्लीट सेट मात्र 35,499 का होने वाला है। अगर आपका भी बजट 30 से 35,000 के रेंज का था, जिसमें कंप्लीट सेटअप लेना था, जिसमें आप एंट्री लेवल वीडियो एडिटिंग, गेमिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग जैसे काम, ट्रेडिंग जैसे काम, मल्टीटास्किंग जैसे काम इजीली कर सके, तो आज का ये फुल सेट पीसी आपके लिए परफेक्ट चॉइस होने वाला है। इस पीसी का परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप इस पीसी को हमारे ऑफलाइन स्टोर से परचेस करना चाह रहे हैं, तो हमारे ऑफलाइन स्टोर का नाम है एनसीएल कंप्यूटर, जो कि रांची झारखंड में है। स्टोर का एड्रेस और सारा डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से चेकआउट कर सकते हैं।